ये कैसे पता चलेगा कि ट्रेंड चेंज हो रहा है? तो यहाँ पर जो आप इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं, आई होप आपने इतनी डिटेल में सीखा भी नहीं होगा पहले। मैं यहाँ पर एक एक आपको पॉइंट्स फिल्टर के बता रहा हूँ। सबसे पहले फ्रेंड, हमें एक ट्रेडर क्या चाहिए? अप ट्रेंड शुरू होने वाला है, डाउन ट्रेंड शुरू होने वाला है, इसको आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं हाइकनिश कैंडल मैंने लगाई है यहाँ पर। अगर हाइकनिश कैंडल के ऊपर और नीचे शैडो है, मतलब विक है, तो यहाँ से कहीं ना कहीं एक हमें इंडिकेशन मिल रहा है कि ट्रेंड बदलने वाला है, चेंज होने वाला है। प्रीवियस